माधव, आप गुस्सा हो? नहीं हो? क्यों? अभी तो कह रहे थे मैं गुस्सा हूं, मैं बात नहीं करूंगा किसी से, पहले पापा से फिर मम्मा से। तो मैं दीदी को फोन दे दूं? क्यों? अभी मन नहीं लग रहा? नहीं, अभी मन नहीं, दे दो। दे दूं? लो दीदी ले लो। ना, क्यों, आप तो गुस्सा हो मेरे से? नहीं, कट्टी हो जाओ। कट्टी, दीदी इनकी कट्टी हो जाओ। कट्टी, मैं भी कट्टी। आज से दोस्ती खत्म। हट, हट। हट, चली थी। ठीक है, ओके, बाय बाय, टाटा, गुड नाइट।